नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू कॉप क्लासेस। ओलंपिक इतिहास की सीरीज नंबर 2 आज देखते हैं। प्राचीन ओलंपिक खेलों का इतिहास ग्रीस से जुड़ा होने के कारण 1896 ईस्वी में पहले ओलंपिक खेलों का आयोजन ग्रीस के एथेंस में किया। भाग लिया। 19 खेल और 95 मुकाबले हुए। 1900 में पेरिस फ्रांस में आयोजित दूसरे ओलंपिक में पहली बार महिलाओं को भी शामिल किया गया। पेरिस ओलंपिक में शीर्ष 5 देश। फ्रांस पहले नंबर पर रहा था 26। पदकों को भारत के खाते में रखने पर विवाद है, क्योंकि भारत ब्रिटेन के अधीन था। लिहाजा ओलंपिक में उनकी हिस्सेदारी ब्रिटेन के खाते में दर्ज की गई। डेली अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।